तो दोस्तों, अगर आपके भी फ़ोन का साउंड बहुत ही कम आता है और गाना सुनने या मूवी देखने में मज़ा नहीं आता है, तो आज की वीडियो में मैं आपको बिना किसी ऐप को डाउनलोड किए फ़ोन के कुछ ऐसा हिडन सेटिंग बताऊंगा जहां से आप अपने फ़ोन के साउंड को 2 गुना कर पाओगे। बिल्कुल सही आप सुन रहे हैं। आप अपने फ़ोन के कुछ सेटिंग में बदलाव करके ही फ़ोन के साउंड को आप डीजे की आवाज़ जैसा बना सकते हैं, जिसको सुन कर ना हर कोई चौंकेगा। वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, काफ़ी कमाल का होने वाला है, तो वीडियो पूरा आप लास्ट तक देख के जाइएगा, तभी आप अपने फ़ोन के साउंड को 2 गुना तक बढ़ा पाइएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते बताते हैं कि फ़ोन के साउंड को आप 2 गुना कैसे करोगे। दोस्तों, हम लोग जब फ़ोन लाते हैं नया में खरीद के, तो उस समय काफ़ी ज़्यादा आवाज़ रहता है, लेकिन धीरे धीरे फ़ोन के स्पीकर में पता नहीं क्या हो जाता है कि हमारे फ़ोन में कोई सॉफ्टवेयर या हमारे फ़ोन के सेटिंग ख़राब हो जाता है, जिसके कारण फ़ोन का साउंड बहुत ही कम निकलता है। तो यहाँ पे आपको मैं आपको कुछ हिडन सेटिंग बताऊंगा जहाँ से फ़ोन के साउंड को आप पूरा 2 गुना 200% 500% तक आप कर पाओगे। सबसे पहले क्या करना है, फ़ोन के सेटिंग में जाना है। मेन सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन दिखेगा, इस सेटिंग के अंदर आपको जाना है। अब यहाँ पे आके आपको चेक करना है कि आपके फ़ोन का साउंड यहाँ पे म्यूट तो नहीं है। यहाँ पे 3 ऑप्शन मिलता है, साउंड, वाइब्रेट, अनम्यूट का। अगर म्यूट होगा तो यहाँ पे कोई भी साउंड आपके फ़ोन का नहीं निकलेगा, और इस तरह से बहुत सारे लोग परेशान हो जाते हैं कि उसका फ़ोन म्यूट रहता है और उसको कोई साउंड ही नहीं सुनाई देता है। तो इसको ठीक करने के लिए आपको साउंड या वाइब्रेट वाला ऑप्शन पे फिक्स करके रखना है। जैसे कि मैं यहाँ पे साउंड पे अभी फिक्स करके रख दिया। उसके बाद आपको क्या करना है, नीचे की तरफ जाना है। यहाँ पे देखिए डू नॉट डिस्टर्ब, बहुत सारे लोगों के फ़ोन में डू नॉट डिस्टर्ब चालू हो जाता है और यहाँ पे डू नॉट डिस्टर्ब ऑन होता है, जिसके कारण क्या होता है कि कुछ समय उसके फ़ोन में साउंड आता है और कुछ समय बाद फ़ोन में साउंड आना यहाँ पे बंद हो जाता है, क्योंकि डू नॉट डिस्टर्ब यहाँ पे टाइमिंग के साथ चलता है। तो यहाँ पे फ़ोन का साउंड बंद हो जाता है। वो लोग परेशान हो जाते हैं कि यार मेरे फ़ोन का साउंड गया कहाँ। तो यहाँ पे आपको चेक करना है कि डू नॉट डिस्टर्ब अगर आपके फ़ोन में चालू है तो इसको आपको यहाँ पे बंद कर देना है। उसके बाद फिर से बैक आते हैं। यहाँ पे और भी बहुत सारा ऑप्शन है, जिसको अगर आप दोस्तों सही नहीं करोगे ना, तो फ़ोन का साउंड प्रॉपर रूप से आपके कानों को सुनाई नहीं देगा। उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए साउंड क्वालिटी एंड इफेक्ट का ऑप्शन है, ठीक है। इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। अब इसके ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पे डॉल्बी एटम्प्ट बहुत सारे फ़ोन में यहाँ पे ब्लूटूथ अगर चालू रहता है तो उसके फ़ोन में ऑन रहता है, लेकिन ब्लूटूथ अगर चालू नहीं है, इसके साथ कनेक्ट नहीं है, तो यहाँ पे ये डॉल्बी एटम्प्ट चालू नहीं रहेगा, बंद रहेगा, क्योंकि यहाँ पे साफ लिखा हुआ है कि हैंडसेट लगाइए तब यहाँ पे ब्लूटूथ यहाँ पे लगाइए, तभी ये डॉल्बी एटम्प्ट चालू होगा। अगर आपके फ़ोन में चालू हो रहा है ऐसे ही स्पीकर मोड में, तो इसको आप चालू कर सकते हैं। अगर नहीं चालू हो रहा तो कोई बात नहीं। यहाँ पे देखिए ध्यान से कि आपको क्या क्या सेटिंग में बदलाव करना है। नीचे की तरफ देखिए एडेप्ट साउंड। एडेप्ट साउंड यहाँ पे बहुत सारे फ़ोन में बंद रहता है, इसको आप पहले चालू कीजिए। और यहाँ पे अंदर 30 ईयर्स है ना, तो यहाँ पे आपको क्या करना है दोस्तों, अलाउ दे देना है और अंदर ओवर 60 ईयर ओल्ड करना है। अब देखिए जो बूढ़े व्यक्ति होते हैं उनको थोड़ा कम सुनाई देता है, ठीक है। आप जोर से भी बोलोगे तो कम सुनाई देगा, तो उसके लिए ओवर 60 ईयर ओल्ड अगर आप सेट कर देते हैं तो क्या होगा कि यहाँ पे फ़ोन का साउंड कुछ ज़्यादा लाउड करके निकलेगा, जिससे क्या होगा कि सबको सुनाई दे जाए। और यहाँ पे 30 से 60 ईयर ओल्ड के अगर बीच में रखते हैं तो यहाँ पे साउंड कम निकलेगा, ठीक है, क्योंकि उनको थोड़ा भी आवाज़ तेज़ सुनाई देता है, ठीक है। और 30 ईयर के अंदर वाला लोग है उसको तो और भी ज़्यादा तेज़ सुनाई देता है। तो यहाँ पे आपको ओवर 60 ईयर ओल्ड पे सेट करके रख देना। यहाँ पे सेटिंग का ऑप्शन मिलता है, जहाँ पे आके प्रीव्यू आप लेफ्ट साउंड या और क्लियर प्रेफरेंस यहाँ पे आप सेट कर सकते हैं। सॉफ्ट है तो क्लियर कर दीजिए, क्लियर है तो यहाँ पे सॉफ्ट कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पे बैक आते हैं, और भी सेटिंग है दोस्तों। यहाँ पे देखिए इक्वलाइजर का एक ऑप्शन है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको साउंड चेक करना है। जैसे कि मैं यहाँ पे फ़ोन का साउंड बढ़ा देता हूँ। यहाँ पे ट्रेबल देखिए, ये बेस बूस्ट है, बैलेंस में आपको बैलेंस में सुनाई देगा, और बेस बूस्ट करते हैं तो आपके कानों को बेस बूस्ट मतलब कि फ़ोन का जो साउंड है यहाँ पे बेस करके निकलेगा। और इससे भी अगर काम नहीं चलता तो यहाँ पे आपको क्या करना है, इसको बढ़ाना है, अपने मर्जी से बढ़ाना है, जितना चाहो आप यहाँ पे बढ़ा दो, इस पर कोई रोक नहीं है। जितना भी फ़ोन का साउंड बढ़ाना चाहो यहाँ पे आप बढ़ा सकते हो, ठीक है। अगर क्लियर करना चाहते हो तो यहाँ से क्लियर कर सकते हैं। ये ट्रेवल बूस्ट है, डायनेमिक है, स्मूथ है, यहाँ से आप फ़ोन के साउंड को अलग अलग मोड में दोस्तों यहाँ पे आप चेंज कर सकते हैं, और फ़ोन का साउंड यहाँ पे अलग अलग मोड में यहाँ पे बढ़ेगा। जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं। अगर फिर भी आपको यहाँ पे कम सुनाई देता है, मन नहीं करता कि यहाँ पे सुने, तो यहाँ पे और भी ज़्यादा कर सकते हैं, कम भी आप यहाँ पे अपने अनुसार
कम कर सकते हैं। ठीक है, इस तरह से आपको यहाँ पे फ़ोन के साउंड को जो है सेट करना है, जिससे फ़ोन का साउंड जो है आपको यहाँ पे प्रॉपर रूप से सुनाई देने लगे। यहाँ पे देखिए ऐप साउंड सेटिंग है। अब किसी फ़ोन में जो है ऐप साउंड सेटिंग जो है कम होगा तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे लाउडनेस नॉर्मलाइजेशन है, इसको अगर आप ऑन कर देते हैं तो जो है नॉर्मल तरह से जो है लाउडनेस यहाँ पे सुनाई देगा, तो इसको आप बंदे करके रखिएगा। तो यहाँ पे हम बैक आते हैं, कुछ सेटिंग और जो है हम आपको दिखाते हैं जहाँ से फ़ोन के साउंड को और भी ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। देखिए यहाँ पे वॉल्यूम का ऑप्शन है, वॉल्यूम के ऊपर क्लिक करते हैं तो देखिए यहाँ पे मीडिया का वॉल्यूम किसी में कम रहता है तो मीडिया का वॉल्यूम कम सुनाई देगा, रिंगटोन जो है ज़्यादा सुनाई देता है। तो यहाँ पे आपको मीडिया वॉल्यूम जो है आपको फुल करके रखना है। भले रिंगटोन जो है आप यहाँ पे फुल ना करें, लेकिन मीडिया वॉल्यूम जो वीडियो ऑडियो देखते हैं ना उसको आपको यहाँ पे फुल करके रखना है, ताकि यहाँ पे वीडियो ऑडियो का जो है साउंड आपको ज़्यादा जो है सुनाई यहाँ पे दे। ठीक है, तो इस तरह से फ़ोन के साउंड को जो है आप यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा जो है हाई कर सकते हैं। बिना किसी ऐप के जो है फ़ोन के साउंड को आप 2 गुना जो है बढ़ा सकते हैं। वीडियो कैसा लगा? वीडियो से कोई सवाल है तो नीचे आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए ट्रिक के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय दोस्तों।